कैसे हो बच्चों। आज आपको प्यारी कहानी सुनती हो। फेला चैनल सब्सक्राइबर करे, लाइक करे। कहानी जंगल की अजीब दोस्ती, अ स्ट्रेंज फ्रेंडशिप इन द जंगल। एक दफा का जिक्र है कि जंगल में एक नया जानवर आया। इसका नाम था टम्बो और ये एक प्यारा सा भालू था। मगर टम्बो अपनी जिंदगी से कुछ उदास रहता था क्योंकि वो अपने पुराने जंगल में अपने दोस्तों से बिछड़ गया था। ये नया जंगल उसके लिए बिल्कुल अजनबी था। टम्बो ने सोचा कि वो इस नए जंगल में नए दोस्त बनाएगा, लेकिन जब उसने पहली दफा निकलकर आसपास देखा तो हर जानवर अपने अपने कामों में मसरूफ था। एक दिन टम्बो ने डिसाइड किया कि वो जंगल के सबसे पुराने पेड़ के नीचे जाकर आराम करेगा। जब वो वहां पहुंचा तो उसने देखा कि एक लंबी गर्दन वाला जानवर वहां पहले से मौजूद था। ये जिराफ था जिसका नाम था गोगो। गोगो ने टम्बो को देखकर मुस्कुराया और कहा, सलाम, तुम नए हो ना इस जंगल में। टम्बो ने हाँ में सर हिलाया और कहा, हाँ, मैं नए हूँ। मेरा नाम टम्बो है। मैं अपने पुराने जंगल से भटक कर यहाँ आ गया हूँ। गोगो ने दोस्ताना अंदाज में कहा, यहाँ सब तुम्हारे दोस्त बनने के लिए तैयार है, लेकिन तुम्हें थोड़ा सब्र करना पड़ेगा। चलो, मैं तुम्हें जंगल घुमाता हूँ। टम्बो खुश हो गया और गोगो के साथ जंगल के दौरा पे निकल पड़ा। दोनों ने जंगल के खूबसूरत मनाजिर देखे। टम्बो ने देखा कि ये जंगल उसके पुराने जंगल से बिल्कुल मुख्तलिफ था। यहाँ के पेड़ टाले टालेदा और उनके पैटर्न का रंग भी हर मकम पे मुख्तलिफ था। कभी सुनहरी, कभी नीली, कभी काली। हर पेड़ अपनी जगह पे अनोखा लगता था। गोगो ने टम्बो को बताया कि ये जंगल कितना पुराना है और कैसे यहाँ के हर जानवर अपनी अपनी कहानी रखता है। टम्बो को ये बातें सुनकर बड़ी अजीब सी फील हुई, लेकिन वो उन कहानियों में ज्यादा घुसना नहीं चाहता था। टम्बो ने एक दिन पूछा, गोगो, तुम्हारा यहाँ सबसे बेहतरीन दोस्त कौन है? गोगो ने हंसकर जवाब दिया, मेरा दोस्त कोई नहीं, लेकिन मेरी दोस्ती हर चीज से है। मैं हर पेड़, हर फूल, हर पत्ता और हर जानवर से प्यार करता हूँ। शायद इसीलिए मैं कभी उदास नहीं होता। टम्बो ने ये बात सुनकर थोड़ी देर सोचा, फिर कहा, शायद तुम ठीक कह रहे हो। मुझे भी हर चीज से दोस्ती करनी चाहिए। इस बात के बाद टम्बो ने ये फैसला किया कि वो हर जानवर से मिलाएगा और उनसे दोस्ती करेगा। पहली मुलाकात उसकी एक छोटी सी हिरनी से हुई, जिसका नाम था नीनी। नीनी बराज जानवर थी, लेकिन अपने छोटे कद के बावजूद वो जंगल की सबसे तेज दौड़ने वाली थी। नीनी ने टम्बो से कहा, टम्बो, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? मुझे कुछ दूर से पानी लाना है, लेकिन अकेली नहीं जा सकती। क्या तुम मेरे साथ चलोगे? टम्बो ने फौरन हाँ की और दोनों साथ साथ पानी लेने चल दिए। रास्ताई में नीनी ने टम्बो को बताया कि जंगल का पानी सबसे मीठा होता है, लेकिन ये मिलता सिर्फ उन लोगों को है जो सच्चाई और अच्छे दिल वाले होताई है। टम्बो ने सोचा, अगर मैं गोगो की बात मानकर हर चीज से दोस्ती करूं, तो शायद ये मीठा पानी मुझे भी मिल जाए। पानी का चश्मा जंगल के एक गहराई में था। टम्बो ने जब पहली दफा वो चश्मा देखा तो उसके दिल में खुशी के फूल खिल गए। ये पानी इतना साफ और चमकदार था कि उसमें टम्बो अपनी शक्ल देख सकता था। नीनी ने कहा, पानी लो, लेकिन याद रखना, जब तुम आईसी पियोगे तो अपने पुराने गम को याद मत करना। बस खुश रहना और सोचना कि तुम यहाँ के हर जानवर के दोस्त बन गए हो। टम्बो ने नीनी की बात पे अमल किया और पानी पे उसका दिल हल्का हो गया और वो पहली दफा ये महसूस कर रहा था कि ये जंगल अब उसका अपना है। अगले दिन टम्बो ने एक और जानवर से दोस्ती की। ये जानवर था चीकू बंदर, जो कि हर वक्त मसरूफ रहता था। चीकू ने टम्बो से कहा, मुझे अपनी झूला लगानी है,
लेकिन पेड़ों पे बहुत ऊंचा है। क्या तुम मुझे अपनी पीठ पर बैठा कर वहां छोड़ सकते हो? टम्बो ने प्यार से हाँ किया और चीकू को अपनी पीठ पर बिठाकर ऊंचे से पेड़ के पास ले गया। चीकू ने खुशी से झूला लगाया और बोला, टम्बो, तुमने मेरी मदद की। अब तुम भी मेरे झूले में बैठकर मजा करो। टम्बो और चीकू साथ साथ झूले में झूमते रहे। टम्बो ने महसूस किया कि उसका दिल जितना हल्का हो रहा है, उसकी खुशी उतनी ही बारह रही है। अब वो इस जंगल को छोड़ना नहीं चाहता था। एक दिन टम्बो को गोगो मिल गया। गोगो ने उससे पूछा, तुम्हारा दिन कैसा गुजरा, टम्बो? टम्बो ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मेरा दिन बहुत अच्छा गुजरा, गोगो। मैं यहाँ के हर जानवर से दोस्ती कर रहा हूँ और मुझे महसूस होता है कि ये जंगल मेरा है। तुम ठीक कहते थे, दोस्ती करके इंसान या जानवर कभी उदास नहीं होता। गोगो ने सर हिलाया और कहा, यही तो राज है इस जंगल का। ये राज नहीं, बल्कि एक असूल है। जब तुम्हारे दिल में किसी से दोस्ती होती है, तो तुम्हारा दिल खुद ब खुद हल्का हो जाता है और ये जंगल टैप तुम्हारा घर बन जाता है। टम्बो ने अब अपनी पुरानी जिंदगी के घमों को भूलकर इस जंगल को अपना घर बना लिया। उसने हर पेड़ से दोस्ती की, हर फूल से दोस्ती की और हर जानवर से दोस्ती की। टम्बो का दिल अब फिर से खुश था और उसके दिल में कोई उदासी नहीं थी। इस जंगल में हर दिन टम्बो नए दोस्तों के साथ नई नई बातें करता, नई चीजों को देखता और नई चीजों को सीखता। उसने सीखा कि दोस्ती सिर्फ दूसरों के साथ नहीं, बल्कि खुद के साथ भी जरूरी होती है। जब तुम खुद से दोस्ती करते हो, तो तुम्हें अपने अंदर की ताकत और खुशी महसूस होती है। अब टम्बो जंगल का एक हिस्सा बन गया था। सब जानवर उसके दोस्त बन गए और वो सबसे प्यार से मिलता था। इस जंगल की दुनिया उसके लिए एक अजीब लेकिन खूबसूरत जगह बन गई थी, जहां वो अपने नए दोस्तों के साथ खुशहाल जिंदगी गुजर रहा था। आखिर में टम्बो ने ये समझ लिया कि ये दुनिया जितनी अजीब है, उतनी ही प्यारी भी है। अगर तुम खुले दिल से हर चीज को अपनेट हो, तो हर चीज तुम्हारी दोस्त बन जाती है और फिर तुम कभी उदास नहीं होते। टम्बो ने इस जंगल को अपनी जिंदगी का नया सफर बनाया, जहां उसने खुशी, दोस्ती और प्यार का मतलब सीखा। और ये सब कुछ उसने अपनी जिंदगी में इम्प्लीमेंट कर लिया। दी एंड। ये कहानी जंगल की थी, लेकिन ये सबक इंसानों के लिए भी है। हर चीज में खूबसूरती देखो, सबसे दोस्ती करो और अपने दिल को खुश रखो।